अब शौक होने वाले। एक स्टडी में पता चला है, अगर आपको जो स्नीजिंग आती है, जो छींक आती है, अगर उस छींक को आप रोकते हो ना, आपकी जान जा सकती है। आपकी जो श्वास नली है ना, वो श्वास नली फट सकती है। अगर श्वास नली फट गई तो डेफिनेटली आपकी जान जा सकती है ना। हम क्या करते हैं अपने ना दिखावे के चक्कर में, जब आप कहीं बैठे होते हैं ना, तो छींक आती है, उस छींक को रोकने की ट्राई करते हैं। तो क्या होता है, उस छींक की स्पीड इतनी ज्यादा होती है ना, अगर आपने उस छींक को रोका, हो सकता है आपकी श्वास नली फट जाए, आपकी है ना हार्ट अटैक आ जाए, या फिर आपका ब्रेन डैमेज हो सकता है। क्यों? कि उसकी स्पीड बहुत ज्यादा आती है। इसीलिए आपको है ना ट्राई टू अवॉइड दिस कंडीशन। आपको छींक आ रही है, आप छींक ले लीजिए, क्योंकि छींक ही तो आ रही है। मरने से बेहतर है आप छींक को महसूस कर लीजिए, छींक को बाहर आने दीजिए, उसको रोकिए मत। यही आपके लिए आज